दोस्तों हम पिस्टन के बारे में पढ़ रहे हैं, पिस्टन की संरचना के बारे में पढ़ रहे हैं। तो सबसे पहले पढ़ते हैं हम रिंग ग्रू। रिंग ग्रू क्या होता है? ऐसा ग्रू जिसके जो रिंग ऑयल रिंग में लगा दिया जाता है, छोटे छोटे पॉइंट बना के बना दिया जाता है, रिंग ग्रू कहलाता है। रिंग ग्रू क्या काम करता है? जब पिस्टन चलता है तो कुछ ऑयल स्केप करता है, बाहर निकल जाता है, तो उसको स्केप हुए ऑयल को सिलेंडर के अंदर पहुंचाने के लिए हम रिंग ग्रू का प्रयोग करते हैं। यहाँ जो दिखाया गया है आपका, ये रिंग ग्रू है। 1 2 3 4 मैंने रिंग ग्रू बना के दिखाए हैं। अब सबसे पहले दूसरी बात, रिंग लैंड। रिंग लैंड क्या होता है? रिंग ग्रू के बीच का भाग, रिंग ग्रू के बीच का भाग रिंग लैंड कहलाता है। ये रिंग लैंड कहलाया, मैंने लिख के दे दिया है रिंग लैंड, ये रिंग ग्रू। अच्छा, रिंग ग्रू और एक बात, रिंग ग्रू क्या होता है? जहां पर रिंग को फंसाया जाता है, जहां पर रिंग को फंसाया जाता है वहां उसे रिंग ग्रू कहा जाता है। तो वहां खांचा जहां रिंग को फिट किया जाता है वो रिंग ग्रू कहलाता है। जैसे जैसे एक रिंग ग्रू ये है, दूसरा रिंग ग्रू ये है, तीसरा रिंग ग्रू ये है, और इसके बीच का जो भाग बचा होता है उसको रिंग लैंड कहते हैं। इसके बीच का जो भाग बचा होता है उसको रिंग लैंड कहते हैं, और जहां वहां खांचा जहां पर रिंग को फंसाया जाता है रिंग ग्रू कहलाता है। जैसे आप पिस्टन में देख रहे हैं कि टॉप फर्स्ट कंप्रेशन रिंग ये है, सेकेंड कंप्रेशन रिंग ये है, और ऑयल रिंग ये है। ऑयल रिंग में छोटे छोटे होल दे दिए जाते हैं, ये देखिए आप होल दे दिए गए हैं। ये होल इसलिए दे दिए जाते हैं ताकि अगर ऑयल स्केप करे बाहर आए तो इन होल के माध्यम से सिलेंडर के अंदर चला जाए, इसलिए ये होल दिए जाते हैं। फिर तीसरा पॉइंट है गजन पिन बॉक्स। गजन पिन बॉक्स क्या होती है दोस्तों? कि पिस्टन के मध्य में, पिस्टन के मध्य में या सेंटर लाइन के थ्रस्ट की साइड की ओर हम गजन एक छोटा सा होल बना देते हैं जिसपे गजन पिन फंसती है, जिसको गजन पिन बॉक्स कहते हैं। गजन पिन जहां फंसती है वहां गजन पिन बॉक्स कहलाता है। ये सेंटर के मध्य में लगा दिया जाता है, ये सेंटर लाइन के थ्रस्ट के थोड़े साइड में लगा दिया जाता है, अर्थात सेंटर लाइन के थ्रस्ट में लगा दिया जाता है। सेंटर में लगाने से क्या होता है कि अगर हम कंप्रेशन स्ट्रोक की बात करें तो कंप्रेशन स्ट्रोक में जब आपका पिस्टन कंप्रेशन स्ट्रोक, जब पिस्टन बीडीसी से टीडीसी की ओर चलता है तो वह सिलेंडर वाल के बाईं तरफ झुक जाता है, सिलेंडर वाल के बाईं तरफ झुक जाता है। और जब पावर स्ट्रोक मिलता है तो ये पिस्टन सिलेंडर वाल के दाईं तरफ झुक जाता है। इस तरह से सिलेंडर वाल के बाईं तरफ, सिलेंडर वाल के दाईं तरफ झुक जाता है। इस तरह की क्रिया को क्या कहा जाता है? पिस्टन स्लेप कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पिस्टन स्लेप कहा जाता है। जब पिस्टन कंप्रेशन स्ट्रोक में बाईं ओर और पावर स्ट्रोक में दाईं ओर टकराने लगता है पिस्टन की दीवारों से, सिलेंडर की दीवारों से, तो सिलेंडर की दीवार टकराने से क्या होगा? उसमें घर्षण होने लगता है, और ये घर्षण होने लगता है तो जब जब घर्षण होगा तो वाजिब ही है कि हमारी सिलेंडर खराब हो जाएगा। इसलिए हम पिस्टन स्लिप्स को दूर करने के लिए, हम पिस्टन स्लिप को दूर करने के लिए हम क्या काम करते हैं? जो गजन पिन बास है उसको सेंटर लाइन के थ्रस्ट की ओर बना देते हैं। थ्रस्ट की ओर बनाने से ये पिस्टन स्लिप नहीं होता, अर्थात पिस्टन स्लिप नहीं होता, अर्थात दाईं बाईं और सिलेंडर वाल की दाईं ओर या सिलेंडर वाल के बाईं ओर वह टकराता नहीं है। तो ये गजन पिन बॉक्स का एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा होता है। अब एक बात है, इंसर्टेड रिंग कैरियर क्या है? इंसर्टेड रिंग कैरियर क्या होता है दोस्तों? आप देख रहे हैं कि यह टॉप कंप्रेशन रिंग, सेकंड कंप्रेशन रिंग बनी हुई है, ऑयल रिंग भी बनी हुई है, लेकिन क्या होता है, ये जो रिंग है कभी-कभी बहुत तेज गति से हमारा सिलेंडर पिस्टन बहुत तेज गति से चलता है, 2000 सेंटीग्रेड तापमान उत्पन्न हो जाता है। तो क्या होता है, वैसे जो पिस्टन है वो एल्युमिनियम एलॉय का ही बनाया जाता है, तो क्या होता है वो एल्युमिनियम एलॉय बनाने से उसमें क्लीयरेंस आ जाता है, और क्लीयरेंस आने से गैसें बाहर निकलने लगती है, गैसें लीकेज होने लगती है, जिसको हम ब्लो बाय भी कहते हैं, ब्लो बाय भी कहते हैं। गैसों का बाहर निकलना या गैसों का लीकेज होना, ये कब होगी? जब हमारा पिस्टन जो एल्युमिनियम एलॉय का बना है बहुत ज़्यादा तापमान सहन नहीं कर पा रहा है और उसमें क्लीयरेंस आ जा रहा है। तो क्लीयरेंस आ जाने से क्या होता है, उसमें जो गैसें बाहर निकलने लगती हैं, और बाहर निकलने लगती हैं तो उससे क्या प्रॉब्लम होता है, उससे हमारा सिलेंडर खराब हो सकता है। इसलिए क्या काम करते हैं, हम जब पिस्टन को बनाते हैं, जब हम पिस्टन को बनाते हैं तो हम एक कास्ट स्टील की ही एक रिंग फिट कर देते हैं।
समझो दोस्तों कि सिलेंडर पिस्टन को बनाते समय ही एक स्टील की रिंग फिट कर देते हैं, जिसको इंसर्टेड रिंग कैरियर कहा जाता है। इससे क्या होता है कि पिस्टन जब बहुत ज़्यादा तापमान आने लगता है, तो बहुत ज़्यादा तापमान आने लगता है, जैसे 2000 सेंटीग्रेड तापमान पावर स्ट्रोक के समय उत्पन्न होता है, तो इतने अधिक तापमान पर भी वहाँ क्लीयरेंस नहीं दे पाता, मतलब वहाँ फूल नहीं पाता, वो अपनी यथास्थिति बनाए रखता है। अब ये जो रिंग है, चाहे कंप्रेशन रिंग हो या ऑयल रिंग हो, ये बनी काहे की होती है? कौन-सा मटेरियल होता है? तो अधिकतर कास्ट आयरन की बनी होती है, लेकिन कई-कई जगह डुप्लेक्स रिंग का भी प्रयोग किया जाता है। डुप्लेक्स रिंग का भी प्रयोग किया जाता है और कई जगह स्प्रिंग स्टील की बनाई जाती है, लेकिन अधिकतर कास्ट आयरन की बनाई जाती है। कारण यह है कि कास्ट आयरन के बनाने से पिस्टन और सिलेंडर को सील करते, ताकि कंबसन गैस संप में लीक ना हो पाए। ये पिस्टन की ज़्यादा से ज़्यादा गर्मी सिलेंडर वाल्व तक पहुंचाती हैं। और दोस्तों एक बात यह है, यहाँ हाई प्रेशर जो कि लगभग 70 किलोग्राम पर वर्ग सेंटीमीटर के समान होता है, उसको सहन करने में उपयोगी होती है कास्ट आयरन की रिंग। ये हाई टेम्परेचर जो कि लगभग 300 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है, उस स्थिति में भी अपना आकार उसी स्थिति में बनाए रखती है। इसलिए हम कास्ट आयरन की रिंग का प्रयोग करते हैं। थैंक यू।